दोस्तों सुबह के 6 बजे हैं और मैं आपको एक ऐसी जगह ले जा रहा हूँ जो है अहिंसा विहार तालाब तिल्लो जम्मू में। तो सुबह सुबह ये लाइट चल रही है। पहले तो हम इसको सेव करते हैं और ये आपको व्यू दिखा रहा हूँ अहिंसा विहार का। देखिए ग्रीनरी और यहाँ पे जो पेड़ लगे हुए हैं और आप देख रहे हैं ये पेड़ लगे हैं, इसके नीचे गाड़ियाँ पार्क की हुई हैं और लोग यहाँ पे मॉर्निंग वॉक भी कर रहे हैं। और ये है अहिंसा विहार का बहुत ही पुराना एक बंगला जिसको आज हम भूत बंगले के नाम से भी जानते हैं। और ये जंगल के बीच में यहाँ पे कुछ लोग रहते भी हैं। और ये है जो एक वट वृक्ष का पेड़ लगाया हुआ है मैंने, और जिसको हम बोधि ट्री भी कहते हैं, जहाँ पे इस पेड़ के नीचे भगवान बुद्ध ने निर्वाणा प्राप्त किया था। और ये साथ में जो है ये अक के पौधे हैं जो शिवलिंग पे चढ़ते हैं। और ये देखिए हमने यहाँ पे प्लांटेशन की हुई है और कुछ लोग यहाँ पे सैर कर रहे हैं। ये मैं आपको अहिंसा विहार तालाब तिल्लो जम्मू का ये व्यू बता रहा हूँ। ये आप पक्षियों की चहचहाने की आवाज़ सुनिए, मीठी आवाज़ जो सुबह सुबह पक्षी जो हैं वो कर रहे हैं। यहाँ पे अगर आप मार्केट से यहाँ पे आएँ तो 3 डिग्री टेम्परेचर का फ़र्क रहता है दोपहर को। ये जून का महीना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्लाट्स हैं। यहाँ पे कुछ सब्जी भी लगाई हुई है और ये आम के पेड़ हैं, इस पे मीठे मीठे आम पड़ते हैं। और ये कॉलोनी का जो है, कॉलोनी की तो 3 लेन्स हैं। ये लेन नंबर 1 है, यहाँ पे शिव का झंडा लगा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। और नीम का पौधा जो है वो लगाया हुआ है, ये पौधे लगाए हुए हैं। और ये आप भी देख सकते हैं यहाँ पे जो मकान बने हुए हैं। और कुछ लोग यहाँ पे मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं। और दोस्तों सबसे जो मैं सुंदर चीज़ आपको बताऊंगा इस कॉलोनी की, वो ये है कि इस कॉलोनी के बीचों बीच एक शिव टेम्पल है जो मैं अभी आपको ये बताऊंगा कि ये शिव टेम्पल है। हर हर महादेव, हर हर महादेव। पहले तो मैं यहाँ पे जो रात को लाइट्स जलाई गई हैं मैं उसको बंद करता हूँ और फिर आपको दर्शन करवाता हूँ भोले बाबा के। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। और दोस्तों यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये एक आम का पेड़ है, ये आंवले का पेड़ लगाया हुआ है, ये बिल का पेड़ है। यहाँ पे पानी की व्यवस्था के लिए एक नल भी लगवाया हुआ है सरकार के द्वारा। और ये आप देख सकते हैं यहाँ का व्यू। तो दोस्तों ये यहाँ पे नाग देवता की भी जगह है, ये नाग देवता जी का स्थान है। यहाँ पे ये तुलसी का पौधा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं भक्त। यहाँ पे कॉलोनी से जो अहिंसा विहार कॉलोनी है वहाँ से लोग आते हैं, बाहर से भी लोग आते हैं। शिवरात्रि पे बहुत बड़ा भंडारा किया जाता है यहाँ पे। तो ये देखिए आप जो प्लांटेशन है कितनी बढ़िया, कितनी खूबसूरत प्लांटेशन की गई है। दोस्तों ये प्लाट्स जो हैं वो सारे सेल हो गए हैं और धीरे धीरे जो भी मकान बनाता है वो पेड़ों को काट देता है। तो हमारे कॉलोनी की सबसे
खूबसूरत बात यह है कि हर एक ने अपने घर के बाहर जो है वो पहले से ही पौधे लगाए हुए हैं। और यहाँ पे हर एक जो बंदा है उसको कहा गया है कि अगर कोई प्लाट से एक पेड़ काटता है तो उसकी जगह वो 2 पेड़ जो है वो ज़रूर लगाएगा। और उसी की कड़ी में यहाँ पे आप जो देख रहे हैं प्लांटेशन की हुई, ये देखो ये पेड़ लगे हुए हैं। तो ये रोड पे भी कि साइड में पेड़ लगाए हुए हैं, घरों में भी लगाए हैं। ये पपीते का पेड़ है, ये आप देख रहे हैं एरोकेरिया, वो गुड़हल का, ये आप देख रहे हैं जैस्मिन का। और पाम तो जगह जगह लगे हुए हैं पूरी कॉलोनी में। और ये आप कनेर का देख सकते हैं, पीले पीले फूल। ये है लेमन ट्री, तो आप ये देख सकते हैं। तो सबसे बढ़िया कि यहाँ पे जो नीम का पौधा है, ये नीम का पेड़ लगाया हुआ है। तो इसी तरह पूरी कॉलोनी में आप देख सकते हैं, लेन नंबर 2 और लेन नंबर 3 ये वॉल्ड कॉलोनी है। और एक ही रास्ता जो मैंने पहले आपको स्टार्टिंग में बताया है वो आने का है। और यहाँ पे बहुत ही पीसफुल एनवायरनमेंट है। तो लोग आप देख रहे हैं मॉर्निंग वॉक करके अपने घरों में जा रहे हैं। तो मैं आपसे भी अनुरोध करूँगा कि बरसात का मौसम है और जितने पेड़ लगा सकते हैं, जहाँ भी खाली जगह मिलती है, तो कृपया आप ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाएं, अपने एनवायरनमेंट को स्वच्छ बनाएं। और यही मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, अपील है। जय हिंद, जय भारत, जय जम्मू।